Hello dear students, I welcome you to today's class. Children, you know we are carrying on with the revision of 3.7 where we are talking about money and credit. Okay, economics chapter 3 is the chapter that will be coming for your 3.7. So you need to understand that what are the major things that are to be dealt in this chapter. So we are proceeding with this. Children, please try to understand. Yesterday that we were discussing, in the last video that we have discussed, we were talking about, please understand, different credit situations. Now, the troubling question that is usually asked from this topic se jo aata hai, that is that why is credit required by the, what are the major reasons of credit arrangement in the rural areas? What are the major credit arrangements in rural areas? गांव में किस तरह से लोग क्रेडिट अरेंज करते हैं एंड व्हाट आर द रीजंस. 3 मार्क्स के लिए यू हैव टू प्रिपेयर दिस क्वेश्चन. 3 मार्क्स, गॉट इट? वन थिंग ट्राई टू अंडरस्टैंड, इन इकोनॉमिक्स व्हेन द क्वेश्चंस आर पुट अप इन द बोर्ड, ठीक है, बोर्ड में जब क्वेश्चंस आ रहे हैं, बी वेरी श्योर दैट you understand the question and then write. Yes, what happens children is that the questions many a times are confusing. So it's confusion se bachne ke liye, to save yourselves from this confusion, you please check to it, you please see to it that you are understanding the question. Many times it happens, got it? So rural areas mein मेन डिमांड फॉर क्रेडिट गांव में अगर लोग मांग रहे हैं, सो नंबर वन पॉइंट वुड बी मेन रिक्वायरमेंट इज क्रॉप प्रोडक्शन. हाँ, ऑफकोर्स खेती के लिए चाहिए ना. Whatever they are growing and whatever crop production is involved in, उसके लिए ही इनको चाहिए. दूसरा, because crop production requires lot of input. ऐसा लगता है ना कि किसानों को क्या पैसे की जरूरत है, किसानों को इतना क्या है, लेकिन वेन यू अंडरस्टैंड देयर इकोनॉमिक रिक्वायरमेंट्स यू वुड बी शॉक्ड. यस डियर चिल्ड्रन, यू वुड बी शॉक्ड. शॉक्ड इन द सेंस नहीं, मतलब ऐसा कुछ खतरा वाली बात मैं नहीं बता रही हूं, बट शॉक्ड इन द सेंस दैट कितना उनको सामान खरीदना पड़ता है. The kind of materials that they have to buy, seeds, fertilizers, pesticides, seeds, fertilizers, pesticides, insecticides. हाँ, कीटनाशक वो दिस. देन प्लीज अंडरस्टैंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, वाटर, electricity. Water arrangement is most important for the farmers, na? That is there, and repair of equipment. Repair of equipment.
नाउ इतनी सारी चीजों की जब हम बात कर रहे हैं, सो मेनी थिंग्स आर रिक्वायर्ड फॉर द प्रोडक्शन, तो सब बहुत कम इनके पास होता है. 3 to 4 months होता है जिसमें कि दे नीड ऑल दीज थिंग्स. ओके, इन अ मिनिमम स्पैन ऑफ 3 to 4 months द फार्मर्स हैव टू बाय दीज इनपुट्स एंड व्हेन दे सेल द क्रॉप उसके बाद ही उनको इनकम मिलती है. मिनिमम स्ट्रेच. So farmers take crop loans at the beginning of the season and repay the loan after harvest. So farmers take government has made arrangements. Okay, farmers take crop loans. हर एक किसानों को जरूरत पड़ती है at the beginning of the season. At the beginning of the season. Okay? And repay after the harvest. जब सामान, जब ये सारा एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस वो मार्केट में सेल करेंगे उसके बाद ही तो रीपे कर पाएंगे. And repay after the harvest. बुआई के लिए क्रॉप लिए ले लेते हैं. दे टेक द लोन्स एंड रीपे इट. इसमें क्या है कि वेन यू हियर यू हैव टू मैंशन अबाउट द स्वप्नास केस. यस चिल्ड्रन, दो मैंने आपको दिखाया था, एक था सलीम्स केस, एक था स्वप्नास केस. स्वप्ना केस में क्या होता है, क्रेडिट सिचुएशन क्या होता है, वेन दे टेक द क्रेडिट, take the loans and they are unable to pay that, so recovery is very painful and then they get into a situation jo ki aapke liye 1 mark ke liye which you have to prepare is what is isi question se linked hai. Actually it is linked to this question only debt trap. 1 mark ke liye isko prepare karna hai aapko. एंड 3 मार्क्स के लिए आता है तो आपको सारी चीजें बतानी पड़ेगी. क्या होता है कि क्रेडिट हेल्प्स इंक्रीजिंग इनकम, लेकिन कभी कभी क्या होता है क्रॉप फेलियर हो गया तो क्रेडिट पुशेस द पर्सन इनटू अ डेट ट्रैप, कर्जे का बोझ. ओके, एक मतलब ट्रैप है ना, उसमें फंस जाते हैं, कर्जे में फंस जाते हैं. अब उससे निकलने का बड़ा मुश्किल है. They hardly get a chance to move out of this debt trap. Now, इसमें स्वप्ना का एग्जाम्पल आपको डिस्कस करना पड़ेगा इन केस अ 3 मार्क्स क्वेश्चन इज आस्ड. सो द 3 मार्क्स क्वेश्चन दैट कम्स देयर यू हैव टू एक्सप्लेन अबाउट द स्वप्नास सिचुएशन. गॉट इट. इसके बाद क्रेडिट वुड बी यूजफुल और नॉट, देयरफॉर इट इज ऑन द रिस्क इन द सिचुएशन एंड देयर इज सम सपोर्ट इन केस ऑफ लॉस. अगर लॉस हो गया तो कैन देयर बी सम सपोर्ट. नाउ प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड अनदर 3 मार्क्स क्वेश्चन. आई हैव टू से दिस, इट्स अ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन. चिल्ड्रन ये वाला हो गया. क्रेडिट अरेंजमेंट्स के साथ व्हाट यू नीड टू एक्स्ट्रा प्रिपेयर इज द एग्जाम्पल ऑफ स्वप्ना. स्वप्नास एग्जाम्पल के बिना आपका आंसर जो है वो इनकम्प्लीट हो जाएगा. गॉट इट. बताना मेरा काम है, फॉलो करना आपका काम है. सो यू जस्ट सी एंड चेक दैट हाउ मेनी थिंग्स यू कैन फॉलो. देन व्हाट आर द डिफरेंट टर्म्स ऑफ क्रेडिट. Three marks. Terms of credit में please understand 3 marks के लिए every loan agreement में क्या होता है that if the borrower is taking a money, आपको मुफ्त में तो कोई भी money नहीं देगा, तो in addition lenders have to demand collateral. Okay? इसी के साथ जुड़ा हुआ है व्हाट इज कोलैटरल फॉर 1 मार्क. ओके, सो
आंसर इसका भी यही है, कोलैटरल इज पूरा मतलब एक्सप्लेनेशन हैज टू बी एज पर द रिक्वायरमेंट, जितना आपको पूछा गया है उतना तो एक्सप्लेन करना ही पड़ेगा. सो इट इज एन एसेट. यस ऑफ कोर्स द टर्म दिस इज दिस पार्ट इज देयर इन द बुक. ओके इट इज एन एसेट दैट द borrower owns. Okay, but the borrower is owning this asset, such as example आपको बताना पड़ेगा, land, building. क्या क्या चीज आप as an asset रख सकते हैं? बिकॉज वेन यू आर गिविंग इट इज इसको आप ये भी कह सकते हो, यहाँ पे इसको ब्रैकेट में लिख देना, इट इज लाइक अ सिक्योरिटी टू द लैंडर. जो आदमी आपको पैसे दे रहा है, द पर्सन हु इज लेंडिंग यू मनी, कुछ तो उसको सिक्योरिटी चाहिए दैट इन केस यू आर अनेबल टू पे द मनी, तो वो आपका वो दैट ही कैन कीप इट विथ हिम. ओके सो बिल्डिंग व्हीकल लाइव स्टॉक्स दिस कैन बी केप्ट एज एन एसेट. यस लाइव स्टॉक्स इज ऑल्सो देयर. डिपॉजिट्स विद बैंक, सम फिक्स्ड डिपॉजिट इज देयर, some other kind of arrangement that has been made, and borrower owns, the borrower is owning and uses this as a guarantee. Okay, प्लीज अंडरस्टैंड कि लेंडर को ये गारंटी है टू द लेंडर अंटिल द लोन इज रिपेड, एज अ गारंटी टू अ लेंडर अंटिल लोन इज रिपेड. नाउ क्या होता है, बोरोअर फेल्स टू रीपे द लोन, बोरोअर जो है वो लोन को रीपे नहीं कर पा रहा है, लेंडर हैज द राइट टू सेल द एसेट और कोलैटरल टू ऑब्टेन पेमेंट बाय द लेंडर हु हैज गिवन द मनी, ही नीड्स द मनी बैक. सो वेन एवर रिक्वायर्ड ही कैन सेल दिस प्रॉपर्टी सच एज लैंड टाइटल्स, डिपॉजिट विद बैंक्स, लाइव स्टॉक आर सम कॉमन एग्जाम्पल ऑफ कोलैटरल यूज्ड फॉर बोरोइंग. ये आपने ऑलरेडी देखा हुआ है, स्पेशली द प्रॉपर्टीज आर ऑल्सो प्रॉपर्टी लाइक लैंड. ठीक है, जितनी भी जमीन है दैट हैज टू बी दैट कैन बी केप्ट एज कोलैटरल सच एज लैंड टाइटल्स. Deposit with banks can be used as collateral. Mention about these terms, these things that are required. Isme then you will be going as per the example that is mentioned in the book. बुक पे आपको एग्जाम्पल्स दिया हुआ है, ये एग्जाम्पल्स दिया हुआ है खाली आपको दिखाने के लिए नहीं दिया है. दीज एग्जाम्पल्स नीड टू बी यूज्ड समवेयर, कहीं ना कहीं पे आप इसका इस्तेमाल करेंगे. सो इंटरेस्ट रेट, कोलैटरल एंड डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायरमेंट एंड द मोड ऑफ पेमेंट टुगेदर कॉम्प्राइज द टर्म्स ऑफ क्रेडिट. तो अब समझो कि टर्म्स ऑफ क्रेडिट का यही चीज आप फाइनली एक्सप्लेन कर रहे हो, दैट इंटरेस्ट रेट कोलैटरल
and documentation. जो उन्होंने डॉक्यूमेंट्स रखे हुए हैं, ठीक है, एंड डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायरमेंट टुगेदर कंप्राइज टर्म्स ऑफ क्रेडिट. सारी चीजें मिला के एंड टर्म्स ऑफ क्रेडिट अलग अलग हैं फ्रॉम वन क्रेडिट अरेंजमेंट टू अनदर. क्या चाहिए, व्हाट डज द लेंडर इज गिविंग एंड व्हाट डज द बोरोवर वांट, ये हम लोगों को समझने की जरूरत है. बहुत सारे क्रेडिट अरेंजमेंट्स हैं, लॉट ऑफ एग्जांपल्स आर देयर, तो आप इस एग्जांपल्स को इन क्रेडिट अरेंजमेंट्स में यूज कर सकते हो. वन थिंग एक्स्ट्रा दैट इज गिवन हियर, एक चीज जो अलग से दी हुई है, दैट इज loans from cooperatives. Cooperative से भी loan मिलता है. How does the loan from cooperatives are important? Because rural areas में cooperative societies are for cooperatives. Members are there in the cooperative. ये क्या करते हैं, they pool their resources फॉर कोऑपरेशन इन सर्टेन एरियाज. अब ये आपको 3 marks के लिए कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है, हाउ द लोन्स आर प्रोक्योर्ड फ्रॉम द कोऑपरेटिव्स. कोऑपरेटिव्स का क्या रोल है, तो देन यू हैव टू मेंशन अबाउट द रोल ऑफ कोऑपरेटिव्स. देखो डिफरेंट एरियाज आए हैं ना, अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके से लोगों को पैसे की जरूरत पड़ती है ना. रूरल एरियाज में द रिक्वायरमेंट इज सेपरेट, अर्बन एरियाज में द रिक्वायरमेंट इज डिफरेंट. ओके, सो ऑल दीज क्रेडिट अरेंजमेंट्स दैट आर देयर, ऑल दीज लोन अरेंजमेंट्स दैट आर देयर, वी हैव टू बी वेरी पर्टिकुलर अबाउट ऑल दैट. गॉट इट? सो मेंबर्स ऑफ अ कोऑपरेटिव पुल देयर रिसोर्सेज फॉर कोऑपरेशन. व्हाट इज द रोल ऑफ cooperatives in extending loan. लोन अरेंजमेंट्स के लिए बैंक्स के अलावा द अदर मेजर सोर्स ऑफ चीप क्रेडिट इन द रूरल एरियाज. रूरल एरियाज में, क्योंकि दिस क्वेश्चन यू हैव टू प्रिपेयर फॉर 3 marks. आई हैव टू से दिस हैड कम इन 2015 and 2017, शायद 2019 में भी था. दैट मीन्स दिस क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट. इसको देखते हुए जो है ये क्वेश्चन जो है काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है. इसमें आपको पूरा क्रेडिट अरेंजमेंट कोऑपरेटिव्स का बताना है. वेयर यू हैव टू मेंशन दैट मेंबर्स ऑफ कोऑपरेटिव, ठीक है, ये जो मेंबर्स हैं जिन्होंने कोऑपरेटिव बनाया है, दे पुल देयर रिसोर्सेस, पुल देयर रिसोर्सेस for cooperation in certain areas. Okay, for cooperation in certain areas. Got it? And there are several types of cooperatives possible, like farmer cooperative. There are several type of cooperatives. Like बहुत सारे हैं ना, कितने तरीके के होते हैं. एंड अपने आपस में पैसा जमा करके एक दूसरे की मदद करते हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो फार्मर्स कोऑपरेटिव, वीवर्स कोऑपरेटिव, इंडस्ट्रियल वर्कर्स कोऑपरेटिव, कृषक कोऑपरेटिव, फंक्शंस इन अ विलेज,
ठीक है, फ्रॉम इट इज वेरी नियर टू प्लेस कॉल्ड एज सोनपुर. सोनपुर के पास में ये एक कृषक कोऑपरेटिव है, कृषक फार्मर्स, ठीक है, लाइक फार्मर्स कोऑपरेटिव्स. यू नो वीवर्स एसोसिएशन इज ऑल्सो वेरी स्ट्रॉन्ग. वीवर कोऑपरेटिव्स ना आर प्लेइंग वेरी इंपॉर्टेंट रोल और काफी स्ट्रॉन्ग कोऑपरेटिव है इनका. फार्मर कोऑपरेटिव्स, वीवर कोऑपरेटिव्स, इंडस्ट्रियल वर्कर्स कोऑपरेटिव्स. तो एक कृषक कोऑपरेटिव का एग्जांपल दिया हुआ है, प्लीज मेंशन है. इसमें क्या होता है, इट एक्सेप्ट्स डिपॉजिट्स फ्रॉम इट्स मेंबर्स. फॉर एग्जांपल, एग्जांपल तो आपको दे रही है कृषक कोऑपरेटिव, नियर सोनपुर, हैव 2300 farmers as members. इनके जो members होते हैं they only pool the money ना, यही सारे पैसे को इकट्ठे करते हैं. And it is accepting deposit from its members. ये deposit से क्या होता है, it is as collateral. Cooperative obtains the large loan from the bank. It accepts deposits from bank and obtain large loan. Deposits from, I'm so sorry, उल्टा लिख दिया मैंने. It accepts deposits from farmers. They accept deposit from farmers and obtain loan from bank. And obtain loan from bank. ये जो farmers का deposit है, they keep it as collateral. And these funds are used to provide loan to members. तो ये जो loans है, एक बार ये repay हो जाता है, another round of lending can take place. एक बार सपोज 1000 रुपया किसी फार्मर ने लिया है, 2000 लिया है, वंस ही इज रीपेइंग इट. एंड इजी इंटरेस्ट रेट्स वाली बात नहीं होती ना. कृषक कोऑपरेटिव्स आर प्रोवाइडिंग लोन्स फॉर द परचेज ऑफ एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स, लोन्स फॉर कल्टीवेशन. किस चीज के लिए लोन है, ठीक है, इट इज प्रोवाइडिंग लोन फॉर एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स, एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स, ऑल दीज इक्विपमेंट्स दैट आर देयर, लोन्स फॉर कल्टिवेशन एंड एग्रीकल्चरल ट्रेड. लोन्स फॉर कल्टिवेशन एंड agricultural trade. अब ये जो एग्रीकल्चरल ट्रेड है, ये जो लोन है, इट इज फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउसेज एंड फॉर वैरायटी ऑफ अदर एक्सपेंसेस, ठीक है, इसमें ईटीसी डाल सकते हो एक्सेट्रा, बिकॉज दीज आर नॉट द ओनली लिमिटेड वंस ना. अब क्वेश्चंस आर देयर, इसमें क्वेश्चंस आपको देखना है, हाउ द क्वेश्चंस आर टू बी डेल्ट इन. नाउ 5 मार्क्स के लिए क्वेश्चन दैट इज आस्क्ड विच हैज टू बी सपोर्टेड विद द हेल्प ऑफ पाई चार्ट की हेल्प से आपको ये एक्सप्लेन करना है. कौन सा एक्सप्लेन करना है, what is the importance of
formal sources of credit in India. This is beta for 5 months and it has come in 2016 and 2018. ठीक है, last year शायद नहीं आया है, तो I am expecting this question this year. 5 marks के लिए आपको ये question prepare करना है. Please understand formal sector loans and informal sector loans. आपको जो graph दिया हुआ है it is to be very clearly mentioned and इसमें answer जो आपको लिखना है that is that सबसे पहले the RBI supervises जितना भी loan आप ले रहे हैं उसका सारा लेखा जोखा RBI के पास होता है. RBI supervises the functioning of formal sector of credit. ठीक है, formal sources of loans जैसे कि banks में they are minimum cash balance. ये हमेशा whatever they are receiving, whatever money is there with the bank, RBI monitors the bank in actually maintaining cash balance. RBI monitors banks in maintaining cash balance. कितना पैसा है किस बैंक के पास? How are they maintaining it? And banks give loans not just to profit making business but also to small cultivators and small scale industries. ये भी monitoring होती है. So banks have to submit information to RBI on how much they are lending to whom and what interest rate. Banks provide information to RBI on the क्योंकि किसको दे रहे हैं, कितना दे रहे हैं, कितने इंटरेस्ट रेट पे दे रहे हैं. ठीक है, ऑन द क्योंकि हाउ मच दे आर लेंडिंग ऑन द लोन डिटेल्स एंड होम इज दिस लोन प्रोवाइडेड. किसको ये लोन मिल रहा है दैट इज ऑल्सो टू बी चेक बाय RBI. तो क्रेडिट एक्टिविटीज जो है इनफॉर्मल सेक्टर में, अब हम आएंगे कि फॉर्मल सेक्टर एंड इनफॉर्मल सेक्टर के डिफरेंस पे. दिस वी विल बी डिस्कसिंग इन द नेक्स्ट क्लास माय डियर स्टूडेंट्स. जस्ट नाउ वी विल द फॉर्मल सेक्टर ऑफ क्रेडिट इन इंडिया. So formal sectors में we are talking about the formal and the informal sector. This is what a pie chart that you have to make where you are talking about per rupees 1 of rural household in India in 2012 में जो गांव के लोग the rural household that is there. What is their source of credit? कहाँ से वो पैसे लेते हैं जब भी उनको ज़रूरत पड़ती है. Got it? तो ये डायग्राम के थ्रू आप where you are talking about the formal sector of credit in India. सबसे पहले you are talking about commercial banks and cooperative society banks 25%. बोथ द बैंक्स में आप देख लो यहाँ पे यू आर 5% 25% तो 50% तो ये बन जाएगा. इट्स नॉट अ टफ टास्क टू मेक काइंड ऑफ अ पाई चार्ट. ओके, देन आप करो परसेंट इधर
1% landlords, money lenders ka number is quite high. 33% आप यहाँ पे बता सकते हैं. Relatives and friends से 8%, institutions 2%, and is issuing 1% of credit. तो ये सारी चीजें जब आप देखोगे when you are going to all these, तब आपको काफी सारी चीजें जो हैं वो क्लियर होंगी. गॉट इट? तो आप फॉर्मल जब क्रेडिट अरेंजमेंट्स के बारे में बात करोगे, ये वाला डायग्राम देना जरूरी है. ओके चिल्ड्रन, थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट टू यू.